मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। सत श्री अकाल। समस्त की शुभ सकाळ शुभकामना। आपण को कथा देथिबा अनुसार मो कहथि आज आपण मान को फार्म हाउस रो स्विमिंग पूल देखेबी, जोटा आपण माने देखि परथि दूररू। तो आपण मान को पाख को नेकी देखेबी। ये हमर फर्स्ट फ्लोर रो स्विमिंग पूल व्यू। और स्विमिंग पूल आगो को देखंतु समुद्र सी टच। हमर येटा होची पूरा सी टच बंगलो। माने फार्म हाउस टा पूरा समुद्र कूल रे अछि। समुद्र पूरा मॉर्निंग रे ब्यूटीफुल साउंड, चढ़ी मानकर बहुत भलो साउंड आसुची। स्विमिंग पूल टा केते ब्यूटीफुल देखाउची गार्डन सहित म आपनको पूरा वीडियो देखाउची। तो वीडियो रे लास्ट पर्यंत रुहंतु। अधारे ना यदि आपण माने छाडी देबे देखिया तो आपण क्लियर देखि परिबेनी। तो सेते पर्यंत देखंतु। यदि आपण सब्सक्राइब न करछन्ते पंकजिनी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करंतु। तो हम एना में स्विमिंग पूल पाखो पळेवा। तो स्विमिंग पूल पाखर ब्यूटी देखिया केमती देखाउची स्विमिंग पूल टी। ये होची सिटिंग एरिया। संध्या रे राति रे बसिया पई कबाना भी देखेबी। कबाना का कहंती। भगवान मंगल करंतु समस्तिंगर। भगवान एमती ब्यूटीफुल घर जो मानकर इच्छा बनिया पे से मान को भगवान प्रदान करंतु। मोर यही होची आशा। आउ देखो केते ब्यूटीफुल स्विमिंग पूल। और तभी मझिरे डिजाइन टी इमिति हेची, मझिरे होची गछ लगा हेची। तो ये वीडियो टी लास्ट पर्यंत माने रही जांतु। तो आपको बहुत भलो भलो जिनस देखा मिलिबो। आउ दया करिकी सब्सक्राइब करंतु। सांग मानक शेयर जो माने इंटरेस्टेड एमती सब को देखिया पय तांको शेयर करंतु। एठी भी बसिया पय बना हेची। काली राति रे जोटा देखिथिली सेही जिनस। आउ एठी होची बंगला हमर फार्म हाउस टा। तो ये हला पूरा स्विमिंग पूल लास्ट पर्यंत देखिले। ये हला काली देखिथिबा राति रे जाकुजी। ये हला बंगला माने स्विमिंग पूल पूरा। ये पूरा देखो ये आम गाँव में कौन कहते तराट फूल, ये कहते चंपा फूल। चंपा फूलर माने बहुत बास्ना, बहुत बही आसूची बास्ना। ये गार्डन पूरा। ये पूरा वीडियो रे लास्ट तक रुहंतु। आउ माने देख लास्ट तक रहिले आपण कुछ भलो जिनस देखि परिबे। जदि अधार स्किप कर देबे, काटी देबे, से केमती देखिबे, किछि देखि परिबेनी। तो जेहेतु तो आपण मान को मोर रिक्वेस्ट, तो लास्ट तक पर्यंत रहिले आपण वीडियो पूरा मजा नहीं पारिबे, आनंद नहीं पारिबे। वीडियोटी सुंदर वीडियोटी उपभोग करि परिबे। तो लास्ट पर्यंत रुहंतु। आउ लास्ट पर्यंत रही कि आपण चैनल टी को लाइक सब्सक्राइब करने को भूलंतु नहीं। बहुल मात्रा रे शेयर करंतु। आउ एइटा गोटे क्वेश्चन, एइटा की फल कहंती? ये फलर ना कौन? ये गोटे गछर हेइछि फल। एटा देखाउ नहीं, मु आपण मानकु देखौछि केते फल पड़िछि। ये फलटीर ना कौन आपण माने कहबे? ये फलटीर ना कौन कमेंट सेक्शन ले निहाती कहते फलर ना कौन। ये गछ गुटी किंतु बहुत सारा फल पड़िछि। आपण देखि पारि बहुत फल पड़िछि, बहुत फल एंड बहुत फलटे भी बहुत टेस्टी। ना कौन कहतु? आपण मुहर ना शुणिया पई चाहूछु। ये हला हमर स्विमिंग पूल सरला परे आपण मानकु सामना रे देखिया को मिलिबो समुद्र। समुद्र रो ब्यूटीफुल व्यू। हाँ, आपण को भूली जाइछि कबाना का कहते कोई कबाना। तराट फूल आमर जहाँ कहते ये चंपा फूल कहते। चंपा फूल गछ बहुत भल, बहुत सारा अच्छी जोटा कि बहुत सारा बहुत भल स्मेल आछी। एक कहते कबाना। ये कबाना ये एकदम गोटे स्पेशल पत्र रे तैयारी हेजी, जोटा पानी ठोपे भी आसेनी। आपण माने देखि परते भितर केमती हेजी। एटा कबाना कहते। ये बसले समुद्र पूरा देखो, समुद्र ये पाखरे पूरा लगी। यहाँ आम बाउंड्री वाल वर्षा समय बाउंड्री वाल को पढ़ाई आसी बोली कि गछपत्र सब खराब हो समुद्र पानी रे आमर फ्रांची लगाई। या पर यादर गोटे ग्रीन कपड़ा लगा हो जोटा समुद्र पानी गार्डन भीतर को आसिकी नुकसान न करू, आमर गार्डन खराब नहीं जाऊ, गछपत्र खराब नहीं जाऊ, से फ्रांची लगाई। जहाँ गोटे ग्रीन कलर कपड़ा सेपटू एपट जाए लगा आम बहुत बड़ प्रॉपर्टी। सेपटू है सेपट जाए लास्ट कॉर्नर जाए लगा हो। तो आपण लास्ट पर्यंत देखि धन्यवाद। वीडियोटी को चैनल टी को लाइक सब्सक्राइब
और बहुत मात्रा शेयर करूँ। पंकजनी को बहुत मात्रा सपोर्ट करती। थैंक यू सो मच। सी फॉर नेक्स्ट वीडियो समथिंग इंटरेस्टिंग।